गांव में जोरदार बारिश शुरू हो चुकी थी। छप्पर पर गिरती बूंदों की आवाज पूरे घर में गूंज रही थी। रसोई से गर्मा गर्म चाय और ताजे पकौड़ों की खुशबू आ रही थी। अम्मी कड़ाही में पकौड़े तल रही थीं और बच्चे खिड़की से बारिश देखते हुए बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। अब्बू मुस्कुराकर बोले, बारिश का असली मजा तो चाय पकौड़ों के साथ ही आता है। और फिर पूरा परिवार साथ बैठकर हंसी खुशी उस बारिश को यादगार बना गया।